हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। अनंत पाल ब्लॉग में एक बार फिर से आपका स्वागत है। कैसे हैं दोस्तों आप सब? आई होप आप सब भी ठीक होंगे। देखिए मैं दिखा रहा हूँ दूध कैसे ब्लो हो जाता है लाइट वाली रही। सो गाइस, आपने देख लिया है इलेक्ट्रॉनिक मशीन से मक्खन निकालने का तरीका, जो कि बहुत ही आसान है। देखिए हमारे घर पर आई हुई है बड़े वाली ताई जी। चलिए मिलते हैं दोस्तों ताई जी। ताई मामा के यहाँ गए थे। मामा और सब ठीक हैं? सब ठीक है भाई। और ठीक ठाक सब? सब ठीक है। बस से ही गए थे? हाँ बस से गए थे भाई। चेकिंग चुकिंग नहीं चल रही थी कहीं रास्ते में? चल रही थी भाई। फिर गुरुकुल तो उधर। अच्छा, गुरुकुल वो बॉर्डर पड़ा है जहाँ, वहाँ से? हाँ। फिर अच्छा हम उतर लिए थे भाई, फिर हम आगे जाके बैठे थे। अच्छा। हाँ, गाड़ी वाले ने कहते दूसरे क्या भाई हैं ताई आपके? एक ही है भाई। एक ही है? हाँ एक ही भतीजा है। एक ही भतीजा में है शायद, जो फौज में थे मामा? हाँ। अच्छा, और जो लड़का उनका वो भी नौकरी करे है कोई? वो 11वीं साल में लग रहा भाई। अच्छा। और लड़की हैं दो बड़ी। दो लड़की बड़ी? हाँ वो पढ़ा लग रही, 12वीं कर ली दिखा उन्होंने दोनों। अच्छा जी। तो और ताऊ जी की तबीयत ठीक है अब जा? हाँ ठीक है भाई। ताऊ जी जा रहे थे और आप जा रहे थे? हाँ आचल आंचल भी जा रही थी? अच्छा जी, चलो बढ़िया। खत्तर पानी हुई? बढ़िया भाई। पकौड़े, गाजरों का हलवा और भाई समोसे खूब पिए भाई। कौन सी जगह है ताई जी आपके में? भाई फाटक तक आगे चल के और पछुआ घूम रहे हैं। और तीसरी गली मंदिर भाई का मकान है। कौन सी जगह है? पहाड़ की दिशा में। नहीं, कौन सा गांव है, कौन सा शहर है? रुड़की है, बस मिलाप नगर बोल रहे हैं। रुड़की? वैसे कहाँ के रहने वाले ताई मम्मा? जो अपना खुद का गांव था? खुद का गांव तो गुपाड़ा था भाई। गुपाड़ा? ये जोन सा यहाँ पुरबालियान किधर है? अच्छा जी। गांव तो यही है। हाँ, तो अब उन्होंने वहां जाकर बनाए मकान रुड़की में। हाँ। मामा भी है इसका मकान। गदरोना भी, जहाँ बालाजी का मंदिर है मशहूर। हाँ अच्छा जी। किराए पे चल रहा है। किराए पे दे रखा वहाँ का मकान अभी भी है? हाँ। ये दोस्तों मैंने अभी बड़े वाली ताई जी से आपको मिलवाया। बड़े वाली ताई जी अपने घर गई थी 2 दिन के लिए। ताऊ जी भी उनके साथ गए थे और जो हमारे बड़े वाली भाई जी की गुड़िया है वो भी उनके साथ गई थी। वे वहाँ 2 दिन रह कर आए, अच्छी तरह हुआ। और ताई जी ने अभी अपने घर वालों के बारे में बताया, कहाँ के रहने वाले थे, कैसे उनके भाई जॉब करता है। तो ठीक है गाइस, बने रहिए वीडियो में हमारे साथ। सो गाइस चलते हैं मार्केट। मुझे लाने हैं अपने लिए शूज़, जो कि मेरे डेली यूज़ के भी टूट गए हैं और मुझे शादी में आने जाने के लिए भी चाहिए। चलिए दोस्तों चलते हैं। मार्केट जाने से पहले मिलेंगे माँ जी से। अरे तू तेरे पे तो बुढ़ापा भी आ रहा। चलिए और दोस्तों हम जवानी गिर गया। अरे भाई अरे बुढ़ापे में कोई करता नहीं तो। हाँ, बुढ़ापे में जवानी में भी नहीं करता। जब खस्ती के ऊपर जा रही। खस्सी तेरी खत्तर आज रम लंबा। शहद हाँ। मिला के कड़े बस्से में शहद और काला बस्सा हाँ। और मिला के दे दो। हाँ भून के। हाँ हाँ खस्सी के लिए है फायदेमंद। हाँ। क्या कर रहा मेरा खस्सी की मलगम पड़ा करता। हाँ मलगम पड़ा करता भाई, नहीं पता नहीं राम कहाँ से लग गया। अच्छा, तो तुमने क्या क्या खाया था? मैं तो भाई खाड़ा बस्सा भी खाया हाँ। और शहद भी चट्टा खूब। और भाई जो भी दवा बताती वही, जो भी दवा बताती तो खस्सी के लिए बढ़िया फायदेमंद है ये काला बस्सा और शहद। हाँ। शहद में काला बस्सा मिला के पकाना पड़ेगा, या काला बस्सा पहले भूनना पड़ेगा जब शहद में मिला? पहले तवे पे घेर के पत्ते हाँ। उन्हें भून के काले हो जाएंगे। हाँ। उन्हें तार कर फिर शहद मिला के अच्छा। और बस रोज एक अंगली चाट को जाओ। ठीक। बस थोड़ा सा चाट लिया। चल मैं भिजवा। सो गाइस देखिए, अभी भी आपने सुना होगा सुनील भाई ने देसी नुक्ता बताया, जो कि काफ़ी फायदेमंद है खस्सी के लिए। देखिए दोस्तों, ये कोरोना बीमारी में नज़ला, खस्सी, जुकाम, बुखार तो नॉर्मल सी चीज़ हो गई है। तो अपना ध्यान रखिए और स्वस्थ रहिए दोस्तों। चलिए दोस्तों चलते हैं मार्केट।
तो देखिए दोस्तों, मुझे इन सभी शूज़ में से ये वाले शूज़ अच्छे लगे, जो कि डिज़ाइनिंग भी नया है। और सेकंड नंबर वाले ये भी अच्छे लग रहे, सस्ते भी हैं और अच्छे भी हैं ये वाले, तो डेली यूज़ के लिए मेरे। देखिए दोस्तों, कैसे लगे कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइएगा, कौन से अच्छे लगे, महंगे या फिर सस्ते वाले। लगवा ली वैक्सीन? हाँ। चुभा होगा ना? नहीं, कुछ खास नहीं। हाँ, कहाँ से चुभेगा, पराई औरत ने जो लगाई है, वरना हमारी तो बातें भी चुभती है ना? देखिए दोस्तों, आपने इस वीडियो में देख लिया होगा कि हमें एक दूसरे के साथ की कितनी ज़रूरत है, भले ही वह लड़ाई के लिए हो या प्यार भरी नोक-झोंक के लिए। तो दोस्तों, आप सब भी वैक्सीन लगवा लीजिए, जिसने नहीं लगवाई है वो वैक्सीन लगवा लीजिए दोस्तों। जिसने हमारे चैनल को लाइक नहीं किया वो लाइक कीजिए और बेल आइकन को दबाइए दोस्तों। 1 2 3 come on। देखिए दोस्तों, हम पहुंच चुके हैं अपनी गली में। ये फर्स्ट में छोटे वाले चाचा जी का मकान था और सेकंड नंबर में ताऊ जी का मकान, और ये थर्ड पर हमारा दोस्तों यानी अनंतपाल ब्लॉक। चलिए दोस्तों, मिलते हैं पापा से। पापा क्या कर रहे हैं पूछते हैं। पापा क्या कर रहे हैं? भाई क्यों सुबह नहीं कटता था? सुबह नहीं करता भाई। बिजली अभी आई। अभी आई भाई। सो गाइस, अभी आप पापा से मिले, पापा काट रहे हैं घास। देखिए, चलते हैं ऊपर छत पर, जो कि मैं शूज़ लाया हूँ और उन्हें दिखा रहा हूँ। देखते कैसे बताते हैं मेरे शूज़ को। सीमा देखिए भाई, कैसे लग रहे हैं मेरे जूते, खोल के देखो। इसमें जुत्ती है, ये जुत्ती है मेरी, कैसी लगी? सीमा को तो बहुत अच्छी लगी शायद जुत्ती, बहुत खुश हो रही। अच्छी लगी, ठीक। देखिए, मैंने पीछे अथर्व को पीछे से मैंने अपने शूज़ दिखाए, तो अथर्व देखिए कितना खुश होता हुआ आएगा और बोलेगा डैडी मुझे आपके शूज़ बहुत अच्छे लगे। ये देखिए, ओफो, कौन से अच्छे लगे भाई? ये वाले। दद्दी, थारा कुत्ता भी ठीक है नहीं? हाँ भाई ठीक है। मोटा सा है यहाँ, पतला सा ही। अरे वो तो ठीक होगा भाई, वहाँ कम रखा ठंड में। अथर्व को तो मेरे शूज़ बहुत अच्छे लगे, बोल रहा था डैडी जी मैं एक बार और आपके शूज़ देख लूँ। मैंने कहा चलो ठीक है, देख लो। तो शूज़ देख रहा है और भूमि को भी दिखा रहा है। देखिए दोस्तों, ये शूज़ देखकर क्या बोल रहा है दोस्तों। देखिए मेरे डैडी की जूती है, आपको कैसी लगी? आप सब भी क्या? हाय दैया, एक तो माखन चोरी की, ऊपर से झूठ भी बोल रहा है। मम्मी मेरी मम्मी रे, बचपन का पैसा मेरा भूल नहीं जाना रे। बेटा मेरे बेटा है, बचपन से पाला तुझे भूल नहीं। यकीन मानो, जो मोहब्बत मैंने तुमसे की है ना, वो ना मैंने कभी किसी से की थी और ना ही कभी किसी और से करूँ। मिलता है सच्चा सुख केवल शिव जी तुम्हारे चरणों में, ये विनती है पल छिन छिन की रहे ध्यान तुम्हारे चरणों में। देखिए गाइस, ये ब्लॉग मैं यही समाप्त करता हूँ। मिलते हैं अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए नमस्ते दोस्तों।